जनसंख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, लेकिन ट्रेनों की संख्या में कोई बढ़ोतरी नहीं हो रही, जिसकी वजह से यात्रियों को ट्रेनों के अंदर खड़े होने तक को जगह नहीं मिलती, जिसके चलते रेल यात्रियों में खासा रोष है। रेलवे द्वारा यात्रियों को सुरक्षित सफर का भरोसा दिलाया जाता है, लेकिन मथुरा से राया के रास्ते कासगंज को जाने वाली ट्रेनों में सफर जोखिम भरा रहता है। तस्वीरों में साफ दिखता है कि यात्री किस तरह से यात्रा करने को मजबूर हैं। इस रूट पर बढ़ रही यात्रियों की संख्या को देखते हुए ट्रेनों को चलाए जाने की आवश्यकता है, जिसको लेकर कई बार यात्री रेलवे के उच्च अधिकारियों के समक्ष अपनी बात रख चुके हैं, लेकिन इसका कोई समाधान नहीं हुआ और हालात जस की तस बने हुए हैं और दिन रोज यात्रियों की संख्या बढ़ती जा रही है।